जब शाम ने अपने सुनहरी और नीले सर फजा में बखेर दे, मेरे दिल में एक खामोशी ने जोर पकड़ा। हवा के नरम झूठे चल रहे थे और दरख्त अपने पत्तों के हल्के लम्स से रात को गले लगा रहे थे। मैं सुनसान रास्ते पर चलता रहा, जहाँ हर कदम के साथ यादें मेरे दिल में दोहराती गई। कभी ये गलियां खुशी और हंसी से भरी रहती थी, आज ये सिर्फ खामोशी और यादों की गवाह थी। दूर कहीं एक छोटा सा चिराग मध्यम रोशनी में झलक रहा था, जिसे उम्मीद के टूटे हुए टुकड़े अभी भी किसी गोशे में जिंदा है। मैं कुछ लम्हे वहाँ खड़ा रहा और अपने दिल के टूटे हुए ख्वाबों को महसूस करने लगा। मोहब्बत अजीब होती है, ये कभी सुकून देती है और कभी दर्द के समंदर में धुकील देती है। मैंने आसमान की तरफ निगाह उठाई, सितारे मध्यम रोशनी के छोटे नभतों भीतर झलक रहे थे। इनके दरमियान नीला आसमान नमाया था, जैसे हर यहाँ एक नया सवाल अपने साथ लेकर आ रहा हो। शहर की आवाजें दूर कहीं में धमम हो गई थे और मैं अपने अंदर की खामोश दुनिया में खो गया। जमते चलते ना एक पुराने बाग तक पहुंचा, जहां दरख्त अपनी छाँव से रात की थुकन को सहला रहे थे। जमीन पर गिरे हुए पत्ते सरसराहट मचा रहे थे और मिट्टी की खुशबू हवा में घुल रही थी। मैं एक बेंच पर बैठ गया और माजी के लम्हे धुंधले आईने की तरह सामने आ गए। वो दिन जब हर लम्हा खुशी और उम्मीद से भरा लगता था, अब सिर्फ यादों में महफूज थे। वक्त खामोशी से आगे बढ़ता है, खिले हर जख्म को एक नया रंग और शक्ल दे देता है। मैंने पानी की तरफ निगाह की, चांदनी इसके ऊपर हल्की लहरों के साथ खेल रही थी। मैं किनारे पर खड़ा हो गया और दिल के अंदर उठती लहरें देखता रहा। कभी कभी यादें जोर से आती हैं और दिल पर अपने असरात छोड़ जाती हैं। मैंने दिल ही दिल में फैसला किया कि माज़ी के जख्म अब मुझे बोझ न दे।
रात के सुनाते ने दिल को और भी नरम कर दिया, और सितारों ने खामोशी में कुछ बातें सुनाई। मैंने चांदनी को अपने दिल की सतह पर महसूस किया, और दिल के अंदर रोशनी के मेरे रंग महसूस किया। माज की यादें अपने असर थे, मगर हो बोझ नहीं दर के सबक दम गई थी। हर दर्द, हर याद, हर आंसू एक नया सबक, एक नई ताकत और एक बयां सफर सिखा रहा थे। मैंने आसमान की तरफ निगाह की, और अपने दिल के अजीब उम्मीद जागी कि शायद हर निगाह कर रही हर एक नई आशरी, एक नई खुशबू और एक नई मोहब्बत लेकर आए। दिल की गहराइयों में आज एक खामोश दास्तान जागी, जैसे वक्त की धूल से पुरानी यादें दोबारा भर आई हूँ। फजा में अजीब सी सुंजीदगी फूली हुई थी, और हर समत एक नरम सी अदा सी महसूस हो रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता एक लंबे रास्ते पर बढ़ रहा था, जहाँ कदमों की चाप भी जैसे सोच में डूबी हुई थी। कभी ये रास्ता कहकहों की आवाज से भर जाता था, लोग रख कर बातें करते थे, और लम्हे रोशन लगते थे। मगर अब हर मोड़ संजीदा सा दिखाई देता था, और हर दरवाजा खामोशी की चादर ओढ़े खड़ा था। हवा के हल्के लम्स ने दिल को छुआ, और माजी की कई तस्वीरें एक साथ भर आए। मैंने एक पुरानी इमारत को गौर से देखा, जिसके रंग वक्त के साथ मध्यम हो चुके थे। इस मंजर ने मुझे ये एहसास दिलाया कि इंसान की यादें भी कुछ ऐसी ही होती है। मोहब्बत का सफर अजीब कैफियत रखता है, ये दिल को कभी रोशनी देता है, और कभी सवालों के समंदर में छोड़ देता है। मैंने ऊपर देखा तो आसमान बेहद वसी लगा, जैसे इसकी वसात में हर राज छिपा हुआ हो। चंद सितारे खामोशी से चमक रहे थे, और उनकी रोशनी दिल तक मच रही थी। मैं कुछ देर
कुछ फासले पर एक बाग नजर आया, जहाँ दरख्त सुकून के साथ खड़े थे। उनकी सांसों पर हल्की सी हरकत थी, जैसे वो भी वक्त के गुजरने को महसूस कर रहे हूँ। मैं इस जगह तक गया और एक पत्थर पर बैठकर सोचने लगा। जमीन की ठंडक अजीब सुकून दे रही थी और फजा में मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। मुझे वो दिन याद आए जब दिल में बेशुमार ख्वाब बसते थे। हर मंजर रोशन लगता था और हर बात में उम्मीद की झलक होती थी। वक्त ने आहिस्ता आहिस्ता बेहद कुछ बदल दिया, मगर कुछ एहसास अब भी वैसे ही जिंदा है। मैंने दिल से एक सवाल किया, क्या मोहब्बत वाकई खत्म हो जाती है या वो किसी और सूरत में दिल के अंदर रहती है? शायद यही वजह है कि यादें आसानी से नहीं जाती। मैंने एक गहरी सांस ली और अपने ख्यालों को थोड़ा सा संभाला। फिर मैंने आगे कदम बढ़ाया और रास्ता एक नए मंजर की तरफ खुल गया। वहाँ फजा में रोशनी कुछ ज्यादा महसूस हो रही थी, जैसे उम्मीद दिल के आराम सा इशारा हो। इस लम्हे मुझे लगा कि जिंदगी सिर्फ माजी का नाम नहीं, ये आने वाले दिनों का सफर भी है, जो इंसान को नई समत देता है। मेरे दिल में हल्की सी ताकत पैदा हुई और मैंने अपने अंदर तब्दीली महसूस की। यादें अब थी मगर इनका बोझ पहले जैसा नहीं रहा था। मैं चलते चलते कभी जही थक पहुंच गया, जहाँ सुकून ज्यादा गहरा लग रहा था। हवा की ठंडक मेरे ख्यालों को तरकीब दे रही थी और दिल के अंदर एक नया एहसास जन्म ले रहा था। मैंने सोचा इंसान था कभी दिल के सुनसान कमरे में आज फिर अजीब सी कैफियत इतरी, जैसे यादों की धांध हंसता हंसता फैल कर हर चीज को छू रही हो। खामोश फिजा में दूर कहीं परिंदे की आवाज भरी
पर छपी हुई कहानियां जागने लगी। मैं एक ऐसे रास्ते पर चल रहा था जहां माजी के कदमों की गूंज अब भी सुनाई देती थी। कभी यहाँ बातों का शोर हुआ करता था, लोग हंसते थे, दिल खलकर सांस लेता था। मगर अब हर दरवाजा बंद सा महसूस होता है, और हर खिड़की जैसे वक्त के पर्दे में छुप गई हो। हवा के नरम लमस ने मेरे चेहरे को छुआ, और मुझे वो लम्हे याद आए जब सब कुछ रोशन लगता था। मैंने एक पुरानी दीवार को देखा जिस पर वक्त ने अपनी लकीरें छोड़ दी थी। वो लकीरें सिर्फ आटों पर नहीं थी, वो मेरे दिल के अंदर भी नक्श हो चुकी थी। मोहब्बत का सफर अजीब रास्तों से गुजरता है, कभी रोशनी के बाग में ले जाता है, कभी तन्हाई मैदान में छोड़ देता है। मैंने आसमान की तरफ देखा, बादल आए हंसता हंसता अपनी शक्लें बदल रहे थे। इनके दरमियान कुछ सितारे नमदार हुए, जिसे खामोश पैगाम भेज रहे हों। मेरे दिल में एक सवाल अब क्या यादें वाकई कभी खत्म होती हैं, या सिर्फ दिल के किसी कोने में छप जाती हैं। चलता रहा कदम आहिस्ता मगर मसलसल, जमीन की ठंडक मेरे वजूद का पनच रही थे। दरियाफ्त के सारे में कुछ देर ठहर गया, इसकी शाहें जिसे वक्त की कहानी सुना रही थी। पत्ते हल्के हल्के लर्ज रहे थे, और इनकी आवाज किसी मध्यम धुन जैसी लग रही थी। मैंने आँखें बंद की और दिल की धड़कन को गौर से सुनने लगा। वो धड़कन एक अजीब सी नज़म लिख रही थी, जिसमें दर्द भी था और उम्मीद भी। कुछ फासले पर एक पराना कीमा था, जिसके गर्द खामोशी का पहरा था। मैं इसके करीब गया और पानी में झांक कर अपने ख्यालों को देखने लगा। पानी की सतह पर हल्की सी लर्जिश थी, जिसे देखी के फीत वहाँ भी तर आई हो। इन लम्हों में मुझे महसूस हुआ कि इंसान की कहानी सिर्फ खुशी से नहीं बनती, कभी दुख भी जरूरी होता है। ताकि रूह के गहराई समझ में आ रहा कि नए मंजर की तरफ मुड़ गया। ओहो हवा में क्या अजीब सी ताजगी थी, जैसे कोई नई कहानी जन्म ले रही हो।
जहाँ खामोश वसअत फैली हुई थी, खामोशत मुझे बता रही थी कि सारे दिख भी वक्त की से नकीर तरह के हैं जो के हैं। मैं तेरे तुक दफा फिरा रहा आरो भूले वजूद की खामोशी को सोच डूलता खामोशी अजीब सी लहरों पे जैसा परे तो शीदा राजा इसका हिस्सा जाहिर हो वहाँ को वो भी फिर से कहे कि मैं हद तक गम कमले लगी हो तब भी बोधी फूले सके हैं। ये एहसास मुझे बदल रहा था।